अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब दोस्त कैसे हैं? ठीक ठाक होंगे। ये मेरे पास लैंड क्रूज़र है, ये 2UR इंजन है। और इस गाड़ी के कस्टमर का ये कहना है कि ये गाड़ी, इसका पेट्रोल ख़त्म हुआ, उसके बाद गाड़ी बंद हुई है। फिर दोबारा जो है हमने टैंकी फुल करवाई है, जैसा कि आप मीटर के अंदर चेक कर सकते हैं। ये फुल है और फुल करवाई है, उसके बाद स्टार्ट की है, उसके बाद भी ठीक स्टार्ट रही है। फिर चलते चलते अचानक ही ये गाड़ी बंद हो गई है। बंद होने के बाद जो है गाड़ी हमने दोबारा स्टार्ट करने की कोशिश की है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। फिर हम जो है आपके पास लेकर आ गए हैं। तो अभी गाड़ी सलफ तो लगा रही है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। एक मसला ये है, और दूसरा मसला ये है कि इस गाड़ी के अंदर आप सायरन सुन रहे होंगे बीप का, ये भी सायरन भी आना शुरू हो गया। लेकिन ये गाड़ी जब इधर लेके आए हैं, गाड़ी के साथ टू चैन करके लेके आए हैं, तो उसके बाद ये जो है जब टू चैन लेकर करके आए हैं, तो उसके बाद ये जो है सायरन आना शुरू हो गया। ये सायरन की भी वजूहत हम जानेंगे, ये किस वजह से आ रहा है, क्यों आ रहा है, और ये गाड़ी क्यों नहीं स्टार्ट हो रही। गाड़ी सबसे पहले हम सलफ लगाएंगे आया कि गाड़ी जो इंजन स्पीड है वो उठा रही है या नहीं उठा रही। ठीक है जी, गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, 2008 मॉडल है। तो सबसे पहले हम स्कैनर लगाएंगे, स्कैनर के अंदर कोई कोड चेक करेंगे क्या है, कि स्कैनर के अंदर कोई कोड है या नहीं है। अगर कोड होगा तो उसके मुताबिक काम करेंगे। अगर स्कैनर के अंदर कोड नहीं होगा तो फिर जो है ना प्रॉपर इसको 1 बाय 1 स्टेप से डिग्नोज करेंगे। तो स्टार्टिंग के साथ अब सलफ ले रही है, मतलब इसका सलफ भी ओके है, सलफ वाला सारा सिस्टम ओके है। ठीक है, और गाड़ी पी के अंदर है, सलफ ले रही है। ठीक है, अब उसके बाद हमने दो चीज़ें चेक करनी होंगी। एक तो इसका फ्यूल पंप चेक करना होगा, आया कि पेट्रोल इसके अंदर आ रहा है या नहीं आ रहा है। दूसरा इसका ये चेक करना पड़ेगा कि इंजेक्टर के अंदर पल्स आ रहे हैं या नहीं आ रहा है। इन दोनों के अंदर मसला हो सकता है, इन दोनों के अंदर कोई एक चीज़ जो है इंजन को नई सप्लाई आ रही, तो उसकी वजह से जो है ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अगर इंजन कंट्रोल ECU जो है उसके अंदर कोई करंट मिसप्लेस हो, मतलब ना आ रहा हो, कोई IG का करंट ना आ रहा हो या मेन करंट ना आ रहा हो, तो वो उस सूरत में हम उसके फ्यूज़ और ये चीज़ें चेक करेंगे कि उसके अंदर चक लाइट नहीं आएगी, इंजन चक लाइट जो है मीटर के अंदर रोशन नहीं होगी। ठीक है, लेकिन इसकी इंजन चक लाइट मीटर के अंदर रोशन हो रही है, तो फिर मतलब ये है कि हमारी गाड़ी का जो इंजन कंट्रोल मॉड्यूल की सप्लाई हैं वो हमारी ओके है। सिर्फ हमारा अब मसला ये है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। अब उसके अंदर या पल्स नहीं आ रहे या उसके दूसरा फ्यूल नहीं आ रहा, और गाड़ी अमुलाइजर की लाइट आप चेक कर सकते हैं, अमुलाइजर की लाइट भी ऑफ है। ये मैंने स्विच ऑफ किया। ठीक है, तो ये अमुलाइजर की लाइट भी जो है ये ऑफ है। ठीक है, ये ब्लिंक नहीं कर रहे। स्विच ऑन पे अगर ये ब्लिंक कर रही हो तो गाड़ी सिक्योरिटी के अंदर है। ये भी हमारा क्लियर है, सिक्योरिटी भी क्लियर है। ठीक है, उसके बाद हम अब स्कैनर लगाएंगे, स्कैनर के अंदर चेक करेंगे क्या है, किस चीज़ का कोई कोड है या नहीं है। तो अंदर जो है ABS की लाइट भी आ रही है और ट्रैक्शन भी लाइट आ रही है, क्योंकि ये बीप उसकी वजह से कर रही है। तो सबसे पहले हम जो है इसको चेक करेंगे। इंजन कंट्रोल मॉड्यूल के अंदर ECT के अंदर जाएंगे, ETC के अंदर चेक करेंगे क्या है कि कोई DTC है या नहीं है। ETC के अंदर DTC आ रहा है P0230 फ्यूल पंप प्राइमरी सर्किट। फ्यूल पंप के अंदर जो है ना, या फ्यूल पंप के अंदर मसला है या फ्यूल पंप के पीछे जो डिवाइस लगी होती है उस डिवाइस के अंदर मसला है, या उसकी वायरिंग के अंदर मसला है। ये चीज़ें हम तीन चीज़ें चेक करनी है कि कह रहा है कि फ्यूल पंप के अंदर आपका मसला हो सकता है। ठीक है, उसके बाद हम ये कोड क्लियर करेंगे। क्लियर करने के बाद आया है कि ये कोड क्लियर होता है या नहीं होता। ये कोड क्लियर हो गया।
फिर हम सेल्फ लगाएंगे, आया कि दोबारा ये कोड आता है या नहीं आता। ये आप चेक कर सकते हैं, ये दोबारा कोड आ गया, फ्यूल पंप प्राइमरी सर्किट 1, ठीक है, ये कोड है। उसके बाद हम डेटा लिस्ट के अंदर जाएंगे, उधर हम चेक करेंगे क्या है कि इसका फ्यूल पंप जो है वो ऑपरेट हो रहा है या नहीं है, इधर कोई ऑप्शन है या नहीं है। डेटा लिस्ट के अंदर ये हम जो है फ्यूल पंप स्पीड स्टेटस, ये आप सेल्फ लगाते हैं, ठीक है, ये सेल्फ लगा रही है, ये फ्यूल पंप स्पीड स्टेटस जो है ये ऑन हो रहा है, ये ऑन हो रहा है, मतलब कि कंप्यूटर जो है फ्यूल पंप का सिग्नल जो है वो निकाल रहा है। तो ये इससे मालूम ये हुआ है कि कंप्यूटर हमारा ओके है, इधर ऑन हो रहा है तो कंप्यूटर ओके है, ठीक है। कंप्यूटर के आगे जो वायरिंग है या जो यूनिट लगा होता है वो है या पंप है, ये 3 चीज़ें हमें चेक करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये अब उसके बाद जो गाड़ी बीप कर रही है वो भी हम चेक करते हैं क्या है कि बीप किस वजह से कर रही है। एबीएस की लाइट ऑन है तो एबीएस के अंदर कोई कोड तो नहीं आ रहा, ये भी हम चेक कर लेते हैं। तो ये एबीएस के अंदर 2 कोड आ रहा है, C1251 मोटर पंप मोटर सर्किट माल फंक्शन, C1252 ब्रेक बूस्टर पंप मोटर ऑन टाइम अब नॉर्मल लॉन्ग, मतलब कि ये लॉन्ग गाड़ी जो है बंद हालत में चला के लेकर आए हैं तो उस वक्त ये जो है कोड आ गए। अक्यूमुलेटर लो प्रेशर का, मतलब एबीएस यूनिट की जो मोटर होती है उसका प्रेशर लो है, उसकी वजह से ये कोड क्लियर भी नहीं हो रहा। ये सामने हम कर रहे हैं लेकिन क्लियर नहीं हो रहा, ठीक है। ये जो बीप है वो इस वजह से कर रही है। अब गाड़ी के हम बोनट के अंदर जाएंगे और चेक करेंगे क्या है कि गाड़ी के अंदर किस फ्यूल पंप के पहले सबसे पहले फ्यूज़ चेक करेंगे और उसके बाद फ्यूल पंप की रिले चेक करेंगे। अगर रिले के अंदर या फ्यूज़ के अंदर मसला ना हुआ तो फिर एक फ्यूल पंप का कंट्रोल यूनिट लगा होता है, टैंकी के ऊपर लगा होता है, जो फ्यूल टैंक है उसके ऊपर लगा होता है। फिर उस यूनिट की वायरिंग डायग्राम चेक करेंगे, ठीक है। अगर इन केस वो भी ओके है तो फिर आगे जो यूनिट से आगे फ्यूल पंप को वायरिंग जा रही है वो चेक करेंगे। अगर वो भी ओके है तो फिर फ्यूल पंप को हम चेक करेंगे। जिस चीज़ के अंदर प्रॉब्लम हुई 1 बाय 1 हम चीज़ें चेक करेंगे, जिसके अंदर प्रॉब्लम हुई वो हमें पता चल जाएगा, ठीक है। ये गाड़ी फिर मैं दोबारा सेल्फ लगा रहा हूँ, ये सेल्फ ले रही है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो अभी बाहर चेक करते हैं जी, फ्यूल पंप की सप्लाई रिले, बाहर वाले फ्यूज़ बॉक्स के अंदर रिले लगी होगी, उसका जो है फ्यूज़ भी उधर ही लगा होगा। उसके बाद आगे चीज़ें चेक करते हैं। जो हमने जो है ओपन कर ली है, ठीक है, इसकी कंडीशन आप चेक कर लें। उसके बाद हम सेल्फ लगाएंगे। सबसे पहले जो है फ्यूल पंप का, क्योंकि हमारा कोड आ रहा है तो हम फ्यूल ही चेक करेंगे कि आया कि लाइन के अंदर फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है। फ्यूल पाइप ओपन करें, ये फ्यूल लाइन है, ठीक है। ये हम इसको जो है फ्यूल लाइन जो है हमने ओपन कर ली है। ये इंजेक्टर वाली साइड है और ये टैंकी वाली साइड है, ठीक है। सलाख ये हम अभी सलब लगाएंगे। ये आप चेक कर सकते हैं, इसके अंदर फ्यूल जो है वो नहीं आ रहा, इसके अंदर फ्यूल नहीं आ रहा। तो मतलब हमारे जो है फ्यूल पंप के अंदर मसला हो सकता है या फ्यूल पंप की वायरिंग के अंदर मसला हो सकता है। तो अब 1 बाय 1 हम वायरिंग चेक करेंगे कि किस किस जगह से वायरिंग जा रही है और किस किस जगह पे फ्यूज़ लगा हुआ है और रिले लगी हुई है वायरिंग। पहले हम जो है रिपेयर मैनुअल फॉलो करेंगे। रिपेयर मैनुअल के P0230 है। फ्यूल पंप रिले सिस्टम माल फंक्शन है, वो ये कह रहा है कि हार्नेस कनेक्टर का मसला हो सकता है, फ्यूल पंप का मसला हो सकता है, फ्यूल पंप कंट्रोल कंप्यूटर असेंबली का मसला हो सकता है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल का मसला हो सकता है, सर्किट ओपनिंग रिले का मसला हो सकता है और EFI नंबर 2 रिले का मसला हो सकता है। ये चीज़ें वो बता रहा है।
जी उसके बाद ये 1 बाई 1 चीज़ें चेक करनी है। ये पूरी डायग्राम उसने दे दी है, ठीक है। ये हमने डायग्राम प्रॉपर चेक करनी है। ये सी ओपन रिले है, ये हमने चेक करनी है। EFI रिले है, ये चेक करनी है। IG2 रिले है, ये चेक करनी है। EFI मेन रिले है, ये चेक करनी है। और उसके बाद ये फ्यूल पंप यूनिट है, ये चेक करना है। ये कंप्यूटर है। ये चीज़ें जो वायरिंग है इसके मुताबिक बता रहे हैं कि ये चीज़ें चेक करें। सबसे पहले हम जो है फ्यूल पंप की जो वायरिंग है वो हम चेक करेंगे। सबसे पहले ये IGN का फ्यूज़ लगा हुआ है बाहर फ्यूज़ बॉक्स के अंदर, ये वाला हमने चेक करना है। ये IGN का फ्यूज़ है, ये चेक करना है। रिले की 2 नंबर पिन के ऊपर इसका करंट आना चाहिए। और उसके बाद दूसरा हमने जो ब्लैक कलर की तार है, दूसरा हमने EFI का 7.5 एम्पेयर का नंबर 2 का फ्यूज़ चेक करना है। वो भी ब्लैक कलर की तार है, सी ओपन रिले के ऊपर आ रही है। ये 2 वायरें हो गई। और तीसरी वायर जो है वो येलो कलर की है, वो सीधी फ्यूल पंप कंट्रोल ECU असेंबली, ये छोटा जो यूनिट लगा होता है फ्यूल टैंक के ऊपर, ये उसके ऊपर जा रही है। इसके ऊपर चेक करना है कि आया कि इसके ऊपर करंट आउट हो रहा है या नहीं हो रहा। और ये 1 नंबर जो तार है ये इंजन कंट्रोल मॉड्यूल से आती है। इंजन कंट्रोल मॉड्यूल से इसका पल जाता है माइनस के अंदर, और ये इसका करंट है 2 नंबर और 5 नंबर करंट है, ठीक है। और 1 नंबर जो है माइनस के अंदर पल जाता है इस रिले को। और उसके बाद ये रिले ऑन होती है और इसका ये पॉइंट जुड़ जाता है। जुड़ने के बाद 3 नंबर के ऊपर रिले करंट आउट करती है और इस यूनिट को करंट दे देती है। ये चीज़ें हमने चेक करनी है। तो फिर अगर ये वाला हमारा सर्किट ओके है तो फिर हम इस यूनिट के ऊपर चले जाएंगे, इसकी वायरिंग चेक कर लेंगे। अगर ये वाला भी ओके हुआ तो फिर हम फ्यूल पंप के ऊपर चले जाएंगे। ये चीज़ें हम चेक करनी है। सबसे पहले हम अब चेक करते हैं IGN का फ्यूज़ किस जगह पे लगा था, ये निकालेंगे। ये सी ओपन रिले है, ठीक है। उसके बाद एक टच लाइट की माइनस पे लगा देंगे टर्मिनल, और एक टच लाइट के साथ चेक करेंगे कि इधर किसके अंदर IG का करंट आ रहा है। ये रिले जो एक रिले का टिक का पॉइंट है उसके अंदर जो है ये IG का करंट आ रहा है। ये सामने आप चेक कर सकते हैं, टच लाइट ऑन हो रही है, ठीक है। और उसके बाद टिक का जो दूसरा पॉइंट है उसके अंदर हम चेक करते हैं क्या है कि अंदर उसके अंदर बॉडी ग्राउंड आ रहा है ये नहीं आ रहा। उसके अंदर भी बॉडी ग्राउंड आ रहा है। 2 हमारे पॉइंट क्लियर हो गए। और तीसरा जो है हमारा जो पॉइंट है वो हमारा EFI मेन फ्यूज़ से जो करंट आता है वो वाला हमने चेक करना है कि वो आया कि आ रहा है या नहीं। ये हमने तीसरे पॉइंट के ऊपर लगाई है, लेकिन इसके अंदर हमारा जो है करंट नहीं आ रहा। ये करंट आना चाहिए, ये आएगा तो गाड़ी हमारी जो है स्टार्ट हो जाएगी। और जो चौथा पॉइंट है वो सीधा जो फ्यूल टैंक के ऊपर जो यूनिट लगा होता है उसके ऊपर जा रहा होता है, ठीक है। लेकिन हमारे तीसरे पॉइंट के ऊपर जो है ना मेन करंट नहीं आ रहा, जिसकी वजह से ये फ्यूल पंप सर्किट का कोड देते हैं। इसको हम ड्रैग करेंगे, ड्रैग करके फिर सलफ लगाएंगे आया कि इसके अंदर फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा। ये हमने जो है इसको बाईपास कर दिया, रिले को जो है हमने बाईपास कर दिया। अब गाड़ी स्टार्ट करते हैं, आया कि हमारी गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं, ये फ्यूल आता है या नहीं आता है इस पाइप के अंदर। सलफ लगाएं। ये अभी इधर अगर फ्यूल आ गया तो हमारा मसला इस जगह पे बस ये फ्यूल आ गया। रिले जो है हमने ड्रैग कर दी। ड्रैग करने के बाद जो है हमारा फ्यूल जो है कॉमन रेल के अंदर आ गया। तो मतलब कि हमारा इस चीज़ के अंदर जो है मसला है। ये अब हम फ्यूज़ बॉक्स ओपन करेंगे, उसके बाद इसकी वायरिंग चेक करेंगे कि आया कि नीचे कोई ट्रैकर तो नहीं लगा हुआ, ये वाला यूनिट ख़राब तो नहीं है। तो ये चीज़ हम अब चेक करेंगे। हमारे जो सी ओपन रिले है ये है, ठीक है। इसके अंदर हमारा एक जो टिक पॉइंट है उसके अंदर एक करंट आ रहा है और एक बॉडी ग्राउंड आ रहा है, और जो एक इग्निशन स्विच का इस साइड पे इस तरह करंट आता है वो नहीं आ रहा था। वो करंट किधर से आता है? वो करंट आता है इस रिले से आता है, इस रिले से आता है। ये EFI रिले है। तो EFI रिले के अंदर से करंट होके सी ओपन रिले को ऑन करवाता है। सी ओपन रिले फिर आगे फ्यूल पंप को
जो है करंट देती है। ठीक है, ये अब जो EFI रिले है वो हमने AC के ऊपर लगा दी है। AC वाली रिले जो है हमने EFI के ऊपर लगा दी है। अब AC के ऊपर जो EFI वाली रिले लगाई है तो ये चेक कर सकते हैं कि AC ऑन नहीं है, ये AC ऑन नहीं हो रहा। चेक करने के लिए, रिले चेक करने के लिए हमने AC के ऊपर लगाई है, AC वाली रिले की जगह पे लगाई है। तो ये AC वाले रिले के ऊपर लगाई है तो ये हमारा AC ऑन नहीं हो रहा, लेकिन अंदर जो है हमारा AC ऑन है। ये हमारा AC ऑन है, ये आप चेक कर सकते हैं AC ऑन है। ये रिले लगी हुई है, ये सामने आप चेक कर सकते हैं, ये ट्रिप कर रहा है बार बार जो है ना, ये AC ट्रिप कर रहा है। ये देखें, ये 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 रिले के अंदर मसला है। जो EFI रिले हमने इधर लगाई है ना, इस रिले के अंदर मसला है। तो ये हमने रिले जो AC वाली इधर लगा दी है, तो अब गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, तो ये हम रिले इंशाल्लाह चेंज करेंगे तो हमारी गाड़ी का मसला सॉल्व हो जाएगा। अभी आप चेक कर सकें गाड़ी स्टार्ट है। ठीक है, ये सिर्फ रिले हमने चेंज करनी है। माशाल्लाह स्टार्ट है, ये आप चेक कर सकते हैं। और ये हमने रिले जो EFI वाली रिले है ये चेंज की है। चेंज करने के बाद गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई है। माशाल्लाह ये जो आप चेक कर सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है। ABS की भी लाइटें चली गई हैं, ABS की भी लाइटें चली गई हैं और इंजन चेक लाइट और इंजन चेक लाइट भी चली गई है और गाड़ी स्टार्ट हालत में, ये आप चेक कर सकते हैं। तो इस गाड़ी के अंदर जो मसला था वो सी ओपन रिले को जो करंट मिलता है, EFI रिले से जो करंट मिलता है, वो EFI रिले जो है करंट सी ओपन रिले को करंट नहीं दे रही थी। फिर सी ओपन रिले आगे जो करंट आउट करती है वो फ्यूल पंप जो डिवाइस लगी होती है, यूनिट एक छोटा सा लगा होता है, उसको नहीं दे रही थी। उसकी वजह से फ्यूल पंप यूनिट का कोड आ रहा था, फ्यूल पंप प्राइमरी सर्किट का कोड आ रहा था। तो हमने EFI के रिले चेंज की है। रिले चेंज करने के बाद सी ओपन रिले को करंट मिल गया और वो करंट डिवाइस को मिला, डिवाइस जो है वो क्लियर हो गई है। उसके बाद गाड़ी स्टार्ट की है तो गाड़ी माशाल्लाह ओके हो गई है। जो भी दोस्त मेरी ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों के साथ शेयर किया करें, लाइक्स किया करें, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो जो है आप दोस्तों तक पहुँच सके। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।